Hello everyone, today we are going to discuss the LeetCode weekly contest 400. So let's start with the first problem. The first problem says that you are given a string s, simulate events at each second I such that if s of I equals e, the person enters in the waiting room and takes one of the chair in it, and if s of I is equals to l, a person leaves the waiting room and frees up the chair. So suppose this is a suppose there are some chairs in a waiting room. So if the person enters in the waiting room, he takes up one chair. Let's say another person enters in the waiting room, he takes up one more chair. Now let's say the first person leaves from the waiting room, he frees up a chair, so this chair is now free. Then let's say another person enters into the waiting room, he takes up this chair, and in this way we have to tell the minimum number of chairs needed such that a chair is available for every person who enters the waiting room, given that initially it's empty. So we are given initially the room is empty. Okay, and let's take the first example. It says all E, 1, 2, 3, 4, 7. So there are 7 E's. Okay. So there are 7 E's. So the first person enters in the waiting room, he takes up this chair. The second person enters in the waiting room, he takes up this chair. The third person enters in the waiting room, he takes up this chair. The fourth person enters in the waiting room, he takes up this chair. The fifth person enters in the waiting room, he takes up this chair. The sixth person enters in the waiting room, he takes this chair. And then the seventh person enters in the waiting room, he takes this chair. And then there is no one entering or leaving this waiting room. So we can see that there are total number of 7 chairs which are required, so that at every moment, like, all of the persons are sitting. Like, there is no chair less for the number of persons in the waiting room. So the answer will be 7. Similarly, let's take another example. So this is E-L-E-L-E-E. So let's say, so the first person enters in the waiting room, he takes up one chair. The second and then he leaves the waiting room. So this chair is now free. Then another person enters into the waiting room, he takes up this chair only. He leaves the waiting room, so this chair is now again free. One person enters in the waiting room, so he takes up this chair. Another person enters into the waiting room, so he will need another chair. Then the first person leaves the waiting room, so this will be free. So at last we can see that at some moment we required 2 chairs, 1 and 2. So at this moment we required 2 chairs when these 2 are in this room. So let's see if there is another. Just guess here. E-L-E-E-L-E-E-L-L-L. Okay. So अब इस वाले example में देखते हैं. So the first person enters into the waiting room, then he leaves, this chair is now free. Then someone enters into the waiting room, this chair is occupied. Another person enters into the waiting room, he takes up another chair, he leaves, so this chair is now free. I'll erase this, but this chair is occupied, right? Now another person enters into the waiting room, he takes up this chair. Another person enters into the waiting room, he takes up this chair. One person leaves, this chair is now free. Another person leaves, this chair is now free. And the last person also leaves, this chair is now free. So at some moment we required 3 chairs so that everyone in the waiting room is able to sit. So the answer is 3 here. So this question kuch zyada nahi karna tha. We'll start with the string s. And every moment, if the person enters in the waiting room,
we increase the count of the number of chairs required, and if the person leaves, we decrease the count, and in the end we have to return the maximum number that the count reaches at any particular time. So isme hum sirf maximum le lenge number of chairs ka at any particular time. So let's move to the next problem. It says the count days without meeting. So you are given a positive integer days representing the total number of days an employee is available for work. So ek integer days which tells us ki kitne number of days ek person available hai for work. You are also given a 2-day array meetings of size n, where meetings I represent starting index of I and the ending index of I, which represents the starting and ending days of the meeting. So let's say हमें डे गिवन है 10, दैट मीन्स अ पर्सन इज अवेलेबल फॉर 10 डेज ऑफ वर्क, एंड हमें एक एरे गिवन है मीटिंग्स का जिसमें कुछ वैल्यूज होंगी विच रिप्रेजेंट्स द स्टार्टिंग, लेट्स से फर्स्ट, थर्ड, लेट्स से फिफ्थ एंड सेवेंथ, एंड लेट्स से 8 टू 10. सो वी हैव टू रिटर्न द डेज व्हेन द एम्प्लॉय इज अवेलेबल फॉर वर्क बट नो मीटिंग्स आर शेड्यूल्ड. सो इस केस में let's say there are 10 days total. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, तो हमें वो days return करना है जिसमें person available है work करने के लिए, but उसकी कोई meeting schedule नहीं है. So let's see कि यहाँ पे ये 3 दिन पे meeting schedule है. So ये वाले 3 days eliminate हो जाएंगे क्योंकि इस दिन पे वो available तो है work करने के लिए, but उसकी meeting schedule है. Then 5, 6, 7. So ये वाले days भी eliminate हो जाएंगे. And then at last 8 to 10, so ये वाले days भी eliminate हो जाएंगे. So we can see that only fourth day is possible जहाँ पे वो work करने के लिए available है, as well as उसकी कोई meeting schedule नहीं है. So इनमें से कोई example ले लेते हैं. So again 1, 2, 3, okay, 5 to 7 and 9, 10. So अगर यहाँ पे 8 की जगह सिर्फ 9, 10 होता तो यहाँ पे 8th डे भी अवेलेबल होता मीट करने के लिए. सो इस केस में आंसर आ जाता 2, कि देयर आर टोटल नंबर ऑफ 2 डेज. एक और लेते हैं एग्जांपल, टोटल डेज अवेलेबल है 5 और 1, 2, 3 एंड 2 to 4. ओके, सो 5 दिन अवेलेबल है हमारे पास, 1, 2, 3, 4, 5. उसकी फर्स्ट से थर्ड डे के लिए मीटिंग है, ये डे अवेलेबल नहीं है, ये डे अवेलेबल नहीं है, ये डे अवेलेबल नहीं है, एंड सेकंड से फोर्थ डे के लिए नहीं है, ये डे तो ऑलरेडी अवेलेबल नहीं है. सो एट लास्ट ये डे है सिर्फ उसके पास जब वो वर्क करने के लिए अवेलेबल है, एज वेल एज वो उसकी कोई मीटिंग शेड्यूल नहीं है. तो इस केस में आंसर आ जाएगा 1. सिमिलरली अगर हम लास्ट वाले एग्जाम्पल में देखेंगे, उसके पास 6 डेज है बट उसकी फर्स्ट से लेके 6 हर डे पे मीटिंग ही मीटिंग है, तो आउटपुट विल बी 0 कि हर डे के लिए उसकी मीटिंग शेड्यूल्ड है तो वो वर्क नहीं कर सकता. सो ये एक स्टैंडर्ड प्रॉब्लम को थोड़ा सा मॉडिफाई कर रहा है, मर्ज ओवरलैपिंग इंटरवल्स. सो मर्ज, लेट्स से यहाँ पे ये वाले दो इंटरवल्स हैं, फर्स्ट से थर्ड एंड सेकंड टू फोर्थ. तो वी कैन सी दैट कि वी कैन मर्ज दीज इंटरवल्स जस्ट सो दैट हमें बार बार ओवरलैप्स काउंट नहीं करने पड़ेंगे. सो जैसे मर्ज ओवरलैपिंग इंटरवल्स में करते थे, सो सपोज 2-3 इंटरवल्स दिए हैं, 2 से 4, 1 से 5 एंड से 7 to 8. सो इस केस में मर्ज ओवरलैपिंग इंटरवल्स में जैसे हम करते थे, मैं क्विकली बताऊंगा बस कि हम सबको पहले सॉर्ट कर लेंगे विद स्टार्टिंग टाइम. सो हमने सबको सॉर्ट कर लिया विद स्टार्टिंग टाइम. सो इट विल बी 1, 5, इट विल बी 2, 4 एंड इट विल बी 7, 8. Now suppose we are at this particular index, हम चेक करेंगे कौन से इंडेक्स हैं which starts after this time, so let's say this and which has ending time less than or equal to this. So जिन जिन का भी ending time इनके बीच का होगा less than or equal to 5 होगा, वो सब इसी interval में merge कर जाएंगे. So let's say ये एक interval है 1 to 5 and एक दूसरी मीटिंग है जो सेकंड से फोर्थ डे पर चली. सो वी कैन सी दैट ये इवेंट स्टार्ट तो इसके बाद हुआ है बट एंड इससे पहले हो रहा है, दैट मींस ये वाला जो इंटरवल है वो इसी में मर्ज कर जाएगा. ओके, एंड अनदर पॉसिबिलिटी वुड बी 1 to 5
एंड लेट्स से कोई इवेंट होता है 2 to 7, तो ये स्टार्ट तो इसके बाद हुआ है बट एंडिंग टाइम इसके बाद का है. दैट मीन्स ये वाले डेज भी और ये वाले डेज भी, ये सब मीटिंग के लिए लेट्स से ब्लॉक्ड होंगे. तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि 1st to 7th ऑल डेज आर ब्लॉक्ड. तो जैसे हम मर्ज ओवरलैपिंग इंटरवल्स में करते थे, विल सॉर्ट बाय द स्टार्टिंग टाइम और उसके बाद हम इंटरवल्स लेना स्टार्ट करेंगे. सो जब तक द एंडिंग टाइम ऑफ द नेक्स्ट इवेंट इज लेस देन द स्टार्टिंग टाइम, तब तक हम उसको प्लस करते रहेंगे. वी विल इटरेट थ्रू दैट एंड हम मैक्सिमम एंडिंग टाइम निकाल लेंगे. ओके, सो मैक्सिमम एंडिंग टाइम आ गया. सो लेट्स से हमने यहाँ से लेके एक मीटिंग यहाँ से यहाँ तक स्केड्यूल्ड है, से 1st to 7th डे के लिए, 1st to 5th डे के लिए एक मीटिंग स्केड्यूल है, 2nd to 6th डे के लिए एंड एक और कोई मीटिंग स्केड्यूल्ड है 8th to 10th डे के लिए. ओके, सो हम क्या करेंगे, इनिशियली हमारे पास टोटल 10 days अवेलेबल है. हम 10 days में से ये वाला इंटरवल जो हमारा मीटिंग के लिए ब्लॉक्ड है 1 to 6, तो टोटल 6 days होंगे जब वो मीटिंग के लिए ब्लॉक्ड होंगे. तो हम इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो 10 - 6 इट विल बी 4. यानी इस एंडिंग टाइम के बाद हमारे पास 4 ही दिन अवेलेबल हो सकते हैं कभी. उसके बाद हम अगला इंटरवल देखेंगे ये, तो ये टोटल कितने दिन है जो मीटिंग के लिए ब्लॉक्ड है, 2 दिन यहाँ पे, लेट से 3 दिन यहाँ पे मीटिंग के लिए ब्लॉक्ड है, 8, 9, 10, क्योंकि इसमें हमें इंक्लूसिव लेना है. तो हम 3 दिन और मीटिंग के लिए निकाल देंगे. सो यहाँ पे हमारे पास जो आंसर आ जाएगा वो 1, कि सिर्फ एक ही डे अवेलेबल है जो कि होगा हमारा 7th डे. ओके, सो इसमें हम ज़्यादा कुछ नहीं कर रहे हैं. ये वाला जो कोड है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है मर्ज ओवरलैपिंग इंटरवल से. हम सिर्फ एक जो वेरिएबल मेंटेन कर रहे हैं एक्स्ट्रा, वो है ये रिजल्ट वेरिएबल, जिसमें हम ये फील्ड सब्ट्रैक्ट कर देंगे कि हमारे पास रिजल्ट क्या है. इनिशियली जितने हमारे पास नंबर ऑफ डेज अवेलेबल है और उसमें से हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे जितने दिन हमारे इस इंटरवल ऑफ मीटिंग के लिए ब्लॉक हो गए. सो दैट विल बी नाउ दैट इज द एंडिंग टाइम माइनस दिस इज द स्टार्टिंग टाइम प्लस 1 जस्ट टू मेंटेन द काउंट, क्योंकि हमें वो वाला दिन भी इंक्लूड करना है. सो लेट्स से 1 to 5 के लिए मीटिंग है, तो 5 - 1 अगर हम करेंगे तो 4 आ जाएगा, लेकिन हमें एक और डे चाहिए क्योंकि हम फर्स्ट डे को भी इंक्लूड कर रहे हैं मीटिंग के लिए. ओके, सो नाउ लेट्स मूव टू द थर्ड प्रॉब्लम. सो इट सेज दैट यू आर गिवन अ स्ट्रिंग एस विच मे कंटेन्स एनी नंबर ऑफ एस्टेरिक्स कैरेक्टर. ओके, सो योर टास्क इज टू रिमूव ऑल द एस्टेरिक्स कैरेक्टर वाइल देर इज एन एस्टेरिक्स डू द फॉलोइंग पैटर्न. ओके, सो हमें क्या करना है, सो हमें कोई स्ट्रिंग गिवन है, लेट्स से ए ए बी ए एंड देन एन एस्टेरिक्स और वी कैन से स्टार. सो हमें एक ऑपरेशन गिवन है, हमें लेफ्ट मोस्ट एस्टेरिक्स को रिमूव करना है एंड द स्मॉलेस्ट नॉन एस्टेरिक्स कैरेक्टर, सो इट विल बी एनी अल्फाबेट ओनली टू इट्स लेफ्ट. सो लेट्स से अगर हम किसी मोमेंट पे हम इसको रिमूव कर रहे हैं, इस वाले एस्टेरिक्स को रिमूव कर रहे हैं, तो हमें इसके लेफ्ट में एक नॉन एस्टेरिक्स कैरेक्टर यानी एक नॉन स्टार कैरेक्टर यानी कोई एक अल्फाबेट रिमूव करना है. और कौन सा रिमूव करना है, अगर स्मॉलेस्ट रिमूव करना है, सो इस केस में स्मॉलेस्ट कैरेक्टर ए होगा, ए है और हमारे पास बी है, तो हमें ए रिमूव करना है. एंड ए में भी कौन सा रिमूव करना है, ए को हम कोई भी रिमूव कर सकते हैं. हमें एट लास्ट रिटर्न क्या करना है, लेक्सोग्राफिकली स्मॉलेस्ट स्ट्रिंग. ओके, सो लेट से हम इस मोमेंट पे हैं, हमें इस वाले स्टार को रिमूव करना है. उसके लिए हमें इसके लेफ्ट में कोई एक अल्फाबेट रिमूव करना होगा, ए या फिर बी में से. अब ये कहा कि हमें हम स्मॉलेस्ट अल्फाबेट ही रिमूव कर सकते हैं, दैट मीन्स हम बी को रिमूव नहीं कर सकते, हम ए को रिमूव करेंगे. बट हम कौन से ए को रिमूव करें, ये कैसे चूज करें. ओके, सो लेट से मैंने इस वाले ए को रिमूव कर दिया, तो जो फाइनल स्ट्रिंग बचेगी वो ए बी ए बचेगी. लेट से मैंने इस वाले ए को रिमूव करा होता और इस वाले को नहीं करा होता, तो भी हमारी फाइनल स्ट्रिंग जो बचती वो ए बी ए टाइप की बचती. एंड लेट से मैंने इस वाले ए को रिमूव करा होता, तो जो हमारी फाइनल स्ट्रिंग बचती वो ए ए बी टाइप की बचती. अब हमें जो डिलीट ऑपरेशन है हमारा, जिसमें हम एक अल्फाबेट को रिमूव कर रहे हैं, वो हमें इस तरीके से कर रहे हैं दैट रिटर्न्स द लेक्सोग्राफिकली स्मॉलेस्ट स्ट्रिंग. सो जो हमारी जो एट लास्ट जो हमारी रिजल्टेंट स्ट्रिंग होगी वो सबसे स्मॉलेस्ट होनी चाहिए. ओके, सो इस केस में हमारी जो सबसे स्मॉलेस्ट स्ट्रिंग है वो ये है. ओके, अब एक चीज और देखते हैं. लेट से दो स्ट्रिंग है वो यहाँ से यहाँ तक के लिए सेम है, उसके बाद यहाँ पे एक कैरेक्टर है हमारा जो हमें रिमूव करना है एंड वो उसके बाद वो स्ट्रिंग यहाँ से यहाँ तक भी सेम है, या फिर हमारे पास ये वाला ऑप्शन है. ओके, सो एट फॉर एवरी स्ट्रिंग, अगर मैं
ये और ये रिमूव कर सकता हूँ, तो मैं हमेशा लास्ट वाले को रिमूव करूंगा, क्योंकि लास्ट वाले को रिमूव करने से ही मेरी जो ऑप्टिमल स्ट्रिंग है वो आएगी। सो लेट सी, अगर यहाँ पे कुछ करेक्टर्स होते ए बी ए बी बी, ठीक है, ए बी ए बी, तो ये वाले जो करेक्टर्स होंगे वो कभी भी मेरी स्ट्रिंग के को अफेक्ट नहीं करेंगे फॉर बींग द लेक्सोग्राफिकली ग्रेटर और स्मॉलर। अब लेट से यहाँ पे, और एक चीज हमें श्योर है कि ये जो ए है ये मिनिमम करेक्टर होगा। लेट से यहाँ पे बी भी होता, दैट मीन्स यहाँ पे कभी भी ए आने के चांस नहीं होते। सो फॉर सिंपलिसिटी आई एम टेकिंग दिस एज ए। सो कोई स्ट्रिंग है ए, उसके बाद कुछ रैंडम करेक्टर्स हैं जो इससे बड़े हैं, ए से बड़े हैं। सो लेट से बी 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 सी डी ऐसा कुछ है, ओके। और यहाँ पे एक फिर से ए आता है। सो अगर मैं इस वाले ए को रिमूव करूंगा, दैट मीन्स यहाँ पे कोई लेट से बी ही था। सो दिस बी इज ग्रेटर देन ए, राइट? क्योंकि अगर मैं यहाँ पे इस वाले ए को रिमूव कर रहा हूँ और फॉर दिस स्ट्रिंग मैं इस वाले ए को रिमूव कर रहा हूँ, तो मेरा कंपैरिजन इन दोनों स्ट्रिंग के बीच में हो रहा है। एंड फॉर दीज टू स्ट्रिंग्स दिस ए इज स्मॉलर, दैट मीन्स दिस स्ट्रिंग विल बी लेक्सोग्राफिकली स्मॉलर। तो मेरे लिए मोस्ट ऑप्टिमल वे क्या है कि मैं हमेशा जो अपना लास्ट अकरेंस होगी ना उस करेक्टर की, उसको रिमूव करूँ। ओके, सो मैं इसको कैसे मैनेज करूंगा, लेट्स सी। सो मैंने एक वेक्टर, और हमें एक चीज श्योर है कि हमें जो करेक्टर्स होंगे वो सिर्फ इंग्लिश के लोअर केस अल्फाबेट्स होंगे, तो हमारे पास 26 करेक्टर्स ही होंगे फ्रॉम ए टू जेड। तो मैं हर पर, अब लेट से मेरी कोई स्ट्रिंग आती है ए बी ए ए स्टार, तो अब मुझे इस स्टार के लिए अपना स्मॉलेस्ट करेक्टर रिमूव करना है। सो स्मॉलेस्ट करेक्टर चेक करने के लिए मैं ए से स्टार्ट करूंगा, बी सी ऐसे करके मैं चेक करता जाऊंगा कि प्रेजेंट है या नहीं, और मैं उस हर कैरेक्टर के लिए मैं उसकी इंडेक्स स्टोर कर लूंगा कि किस इंडेक्स पे उसकी वैल्यू आई। सो ए कहाँ पे आया, जीरो इंडेक्स पे आया, सेकेंड इंडेक्स पे आया, थर्ड इंडेक्स पे आया, बी कहाँ पे आया, फर्स्ट इंडेक्स पे आया, सी कहीं पे आया ही नहीं। तो मुझे अब ये वाला स्टार रिमूव करना है, तो मैं ए बी सी में हर करेक्टर से इटरेट करना स्टार्ट करूंगा, और जो भी मेरा सबसे पहला करेक्टर आएगा जिस जिसकी कोई अकरेंस होगी उसका मैं लास्ट वैल्यू ड्रॉप कर दूंगा। तो मैंने ये वाली वैल्यू ड्रॉप कर दी, तो मेरे पास जो फाइनल, ठीक है, तो मेरे पास जो फाइनल स्ट्रिंग बचेगी वो ए बी ए टाइप की बचेगी, और ये वाला स्टार भी हट जाएगा। ओके, तो मैंने क्या करा, मैंने इनिशियली सबको एक प्रेजेंट वेरिएबल रखा मैंने, जस्ट टू मेंटेन कि मैं कौन से करेक्टर को डिलीट कर चुका, क्योंकि बार बार अगर मैं एस डॉट इरेज ऑपरेशन लगाऊंगा सो दैट विल बी वेरी इनएफिशियंट। सो मैंने एक प्रेजेंट करके बुलियन एरे बना लिया कि ये वाला जो लेटर है वो प्रेजेंट है या नहीं। सो इनिशियली सारे प्रेजेंट है, मैं किसी को भी रिमूव नहीं कर रहा। नाउ फॉर एवरी एस्टेरिक्स मैं क्या करूंगा, जे को मैं ए से लेके जेड तक हर अल्फाबेट के लिए चेक करूंगा, अगर उसका साइज है दैट मीन्स उस करेक्ट उस एल से कैरेक्टर से लेट से ए बी सी उस अल्फाबेट के लिए कोई ना कोई अकरेंस है, तो मैं उसकी लास्ट वाली अकरेंस को उड़ा दूंगा। सो उसकी लास्ट वाली अकरेंस जिस भी इंडेक्स पे होगी मैं उसको फॉल्स मार्क कर दूंगा, दैट मीन्स कि वो वाला जो इंडेक्स है दैट इज डिलीटेड फ्रॉम माई स्ट्रिंग। और क्योंकि मैंने वो वाला करेक्टर हटा दिया तो मैं उसको अपने इस वाले वेक्टर में से भी हटा दूंगा, तो मैं उसका पॉप बैक कर दूंगा। और अगर स्टार नहीं है तो मैं उस करेक्टर की अकरेंस को इंक्रीज कर दूंगा, तो मैंने उसको पुश बैक कर दिया। एट लास्ट मैं चेक करूंगा कि अगर मेरी स्ट्रिंग नॉन स्टार है, मतलब अगर कोई कैरेक्टर है जो स्टार नहीं है एज वेल एज वो प्रेजेंट भी होना चाहिए, मतलब उसको मैंने किसी ऑपरेशन में रिमूव नहीं करा, तो मैं उसको अपने रिजल्टेंट स्ट्रिंग में स्टोर करा लूंगा, एंड एट लास्ट आई विल रिटर्न माई रिजल्टेंट स्ट्रिंग। सो आई होप ये वाला प्रॉब्लम आपको समझ आया होगा। नाउ लेट्स मूव टू द लास्ट प्रॉब्लम। ओके, सो यू आर गिवन एन एरे नम्स एंड एन इंटीजर के, यू हैव टू फाइंड अ सब एरे सच दैट द एब्सोल्यूट डिफरेंस बिटवीन के एंड बिट वाइज एंड। ओके, सो हमें एक एरे गिवन है और एक इंडेक्स गिवन है के, सॉरी एक इंटीजर गिवन है के। सो हमें एक ऐसा सब एरे ढूंढना है सच दैट द एब्सोल्यूट डिफरेंस बिटवीन के एंड बिट वाइज एंड ऑफ द सब एरे। ओके, सो हमें एक एरे गिवन होगा और एक इंटीजर गिवन होगा के। एट लास्ट हमें एक ऐसा सब एरे ढूंढना है इसमें से सच दैट के माइनस, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ बिटवाइज एंड ऑफ जो भी मेरा सब एरे होगा, लेट से सब एरे मेरा कोई आई टू जे के ले जाएगा, इस वैल्यू का एब्सोल्यूट शुड बी मिनिमम। ओके, सो देखते हैं, सच दैट हमें एक सब एरे फाइंड करना है सच दैट द एब्सोल्यूट डिफरेंस बिटवीन के एंड बिटवाइज एंड, एब्सोल्यूट डिफरेंस बिटवीन के एंड बिटवाइज एंड
ऑफ द सब एरे इज स्मॉल एज पॉसिबल, तो इसको मुझे मिनिमाइज करना है। ओके और हमें बस यहाँ पे बिटवाइज एंड बताया है, तो हमें बस ये लिख के बताया यहाँ पे कि एब्सोल्यूट डिफरेंस ऑफ के एंड दिस बिटवाइज एंड ऑफ दिस एरे इज मिनिमम, तो हमें मिनिमम पॉसिबल वैल्यू रिटर्न करनी है सब एरे की। सो लेट सी द फर्स्ट एग्जाम्पल, हमें एरे गिवन है 1, 2, 4, 5, 1, 2, 4, 5, और जो हमें k गिवन है वो यहाँ पे 3। ओके सो एक चीज, लेट से अगर हम सारे सब एरेज लेते हैं तो उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ n स्क्वायर हो जाएगी, और यहाँ पे जो हमारे n है दैट इज 10^5, तो हमें o ऑफ n के लिए देखना है। नाउ लेट सी, मैं हमें इस वेरिएबल को मैं लेट से कुछ x नाम दे देता हूँ, तो मुझे एट लास्ट क्या करना है, एब्सोल्यूट डिफरेंस ऑफ k माइनस एक्स को मिनिमाइज करना है, राइट right? अब ये मेरा k कॉन्स्टेंट है, दैट मीन्स मैं सिर्फ x को चेंज कर सकता हूँ। ओके सो अगर मुझे इस टर्म को मिनिमाइज करना है, इस टर्म को मिनिमाइज करना है, दैट मीन्स ओके सो दो चीजें हैं, अगर मेरा k यहाँ पे होता 5 और मेरा x होता 1 तो ये आता 4, अगर मेरा k होता 5 और x होता 6 तो भी ये आता 4, क्योंकि 5 माइनस 6 सॉरी अगर मेरा यहाँ पे होता 9 ठीक है, तो भी मेरा यहाँ पे आता 4, क्योंकि मैं यहाँ पे एब्सोल्यूट ले रहा हूँ। अगर मेरा होता 5 और यहाँ पे होता 2 तो मेरा जो डिफरेंस आता वो आता 3, अगर मेरा यहाँ पे होता 5 और यहाँ पे आता 8 तो भी जो मेरा डिफरेंस आता वो आता 3, अगर मेरा यहाँ पे होता 5 और यहाँ पे आता 3 तो जो मेरा डिफरेंस आता वो आता 2। सिमिलरली अगर यहाँ पे होता 5 और यहाँ पे होता 7 तो भी मेरा जो डिफरेंस आता वो आता 2। एब्सोल्यूट डिफरेंस की बात कर रहा हूँ मैं। सो हम एक चीज देख सकते हैं कि 5 माइनस सो लेट से k माइनस एक्स, अगर हमें इसको मिनिमम करना है दैट मीन्स हमें x को k के जितना क्लोज हो सके उतना लेकर जाना है, क्योंकि हमारा जो x है ये k से जितना ज्यादा दूर होगा ये वाली डिफरेंस उतना ज्यादा बड़ा होगा, जितना हमारा जो x वाला वैल्यू है वो k के पास होगा उतना ये डिफरेंस हमारा कम होता जाएगा। ओके सो हमें एक चीज पता चल गई कि हमें जो k माइनस ये वाली वैल्यू को मैं x बोल रहा हूँ, अगर तो जो k माइनस एक्स है तो मुझे x को k के क्लोजेस्ट रखना है, तो लेट्स से मैंने स्टार्ट करा इस वाले इंडेक्स से, तो मैं 3 माइनस 1 करके देखूंगा, यहाँ पे आ रहा है 2। अब क्योंकि ये पता है कि हम नेक्स्ट वाले एलिमेंट को मैं इस सब एरे का पार्ट बनाऊंगा या नहीं, सो लेट्स से मैं इसको ऐसे करता क्या, 3 माइनस 1 बिटवाइज एंड 2, मैं ये चीज करता है यानी। अब हमें एक चीज पता है बिटवाइज एंड की, कि सपोज ए एंड बी है, इसकी वैल्यू हमेशा छोटी होगी, मतलब लेट से अगर अभी वैल्यू, अगर इस पर्टिकुलर टाइम पे इसकी वैल्यू से 5 थी तो अगर मैं इसको किसी और नंबर के साथ बिटवाइज एंड करूंगा तो जो मेरी फाइनल वैल्यू आएगी वो 5 या उससे छोटी आएगी, 5 या फिर उससे छोटी, तो लेस देन 5, लेस देन इक्वल टू 5 ही हो सकती है, क्योंकि बिटवाइज जो एंड ऑपरेशन है वो हमेशा हमारी वैल्यू को डिक्रीज करता है, राइट तो अगर मेरी सो लेट से इस टाइम पे मेरा एक्स ये था, अब नेक्स्ट टाइम के लिए मेरा एक्स क्या हो जाएगा, एक्स बिटवाइज एंड 2 ये हो जाएगा, सो ये वाली वैल्यू मेरी डिक्रीज हो रही है, एक और किसी टाइम पे आ गया मैं उस वैल्यू को डिक्रीज कर रहा हूँ, सो लेट से अभी मेरे पास यहाँ पे था एक्स, जो मेरे पास k माइनस एक्स है, मैं अपनी और वैल्यूज को सब एरे को जैसे जैसे एक्सटेंड करूंगा तो मेरा x है ये छोटा होता जाएगा, ठीक है, तो इनिशियली अगर मेरा जो x है वो k से बड़ा है, तो लेट से यहाँ पे 5 है और यहाँ पे 10 है, तो जो मेरा डिफरेंस आ रहा है वो आ रहा है 5, एब्सोल्यूट डिफरेंस की बात कर रहा हूँ मैं। अब अगर मैं अपने सब एरे में एक और वैल्यू डालूंगा तो मुझे पता है कि जो मेरे x की वैल्यू ये छोटी हो जाएगी, तो लेट से 8 हो गई, तो मैं 5 माइनस 8 कर दूंगा, तो इस केस में जो मेरी वैल्यू आएगी वो आ जाएगी 5 माइनस 8, तो इसका एब्सोल्यूट डिफरेंस हो जाएगा 3। लेट से मैं एक और बार अपने सब एरे को एक्सटेंड करूंगा, इनिशियल इतना था, एक और वैल्यू डालूंगा तो एक और बार बिटवाइज एंड करने पे लेट से इसकी वैल्यू होगी 6, तो 5 माइनस 6, तो इस केस में जो मेरी वैल्यू आएगी वो आ जाएगी 1। लेट से मैं अपने एरे को और एक्सटेंड करता हूं और यहां पे किसी तरह आ जाता है 5 माइनस 5, तो ये जो डिफरेंस आ जाएगा ये आ जाएगा 0। अगर मैं इसके बाद भी एक्सटेंड करता हूं
तो ये मेरी वैल्यू कर देगा, लेट से 3 कर दी मैंने डिक्रीज करके, 5 माइनस 3। अब 5 माइनस 3 का एब्सोल्यूट डिफरेंस लेंगे वो आ जाएगा 2। अब अगर मैं अपने इस एक्स को के से छोटा करता जाऊंगा, के से और छोटा करता जाऊंगा और छोटा करता जाऊंगा, तो जो मेरा डिफरेंस है इट विल स्टार्ट इंक्रीजिंग। दैट मीन्स मुझे अपने एक्स को सिर्फ तब तक डिक्रीज करना है जब तक मेरा एक्स के से बड़ा है। ओके, सो बस मैं ये सेम चीज कोड में करूंगा। सो मैंने स्टार्ट करा अपने फर्स्ट एरे से, मैं पूरा कोड बाद में एक्सप्लेन करूंगा। मैंने अपना स्टार्ट करा फर्स्ट एलिमेंट से और मैं प्री एल इज द स्टार्टिंग ऑफ स्टार्टिंग इंडेक्स ऑफ जो मेरा सब एरे है एंड आई इज द करंट पोजिशन। ठीक है, सो मैंने डिफ से ये निकाल लिया कि उसका एंड कितना है। ठीक है, ओके, सो मैंने डिफ से अपने निकाले कि इसका एंड कितना है, और ये वाली चीज मैंने कैसे करी। सो अब मुझे पता है कि अगर मुझे एल टू आर के लिए बिटवाइज एंड निकालना है, ओके, सो मुझे इतना पता है कि मुझे इस केस में जो ये मेरी वैल्यू है ये बिटवाइज एंड से आ रही है। सो अब मुझे पता है कि मुझे बिटवाइज एंड निकालना है, सेलेक्ट से एल टू आर के लिए। अगर मुझे एल टू आर के लिए बिटवाइज एंड निकालना है तो मैं हर बार एल टू आर के लिए ट्रेड करूंगा, तो दैट विल बी टू इनफिशियंट फॉर मी। सो मैं क्या करूंगा, मुझे इतना पता है कि जो मेरे नंबर्स हैं उनमें एटमोस्ट 32 बिट्स होंगी। ओके, सो मैं यहाँ पे एक 32 का एक एरे बना लूंगा कि ये 0th बिट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये फर्स्ट बिट को, ये सेकंड को, ऐसे करके 32 बिट्स को रिप्रेजेंट करेंगे हम। अब लेट्स से कोई मेरी बिट है वो इस मोमेंट पे सेट है 1, और वो मेरी बिट इस मोमेंट पे भी सेट है 1। तो मुझे इतना पता है कि अगर मेरी बिट कोई एल टू आर के लिए सेट है, दैट मीन्स वो बिट मेरी इस पूरे के एंड में भी सेट होगी, है ना। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इनिशियली जब मैं बिट्स को सेट कर रहा हूँ तो मैं ये देखो, अगर मेरी कोई बिट सेट है तो ये एक तरह से एक प्रीफिक्स सम जैसा है, तो मैं यहाँ पे बिट प्रीफिक्स ले रहा हूँ बस, कि मैं अपने आई प्लस वन बिट को अपने प्रीवियस बिट की तरह रख रहा हूँ, जो आईथ बिट वेक्टर होगा उसकी तरह। और अगर मेरी ये वाली बिट सेट है, अगर मेरी करंट बिट सेट है, तो मैं एक काउंट इंक्रीज कर दे रहा हूँ। ओके, सो एट लास्ट मैं डिफ चेक करूंगा, अगर मेरा डिफ के से छोटा है, दैट मीन्स मैंने यहाँ पे ये जो कंडीशन है इसको उल्टा लिख लिया था, इट मतलब ऐसे भी वर्क करेगा क्योंकि मैं एब्सोल्यूट डिफरेंस ही ले रहा हूँ। सो जो मैंने एक्सप्लेन करा इसमें मैंने कहा कि अगर x है वो k से बड़ा है, बट अगर मैं इसको लेट्स से k माइनस एक्स की जगह x माइनस k कर दूं, सो इस केस में क्या होगा कि जब तक मेरा x k से छोटा है, राइट, तो इस केस में मुझे अपने x को ये जो बेसिकली ये जो डिफ है इट इज माई x, तो जब तक मेरा x k से छोटा है तब तक करूंगा मैं इस ऑपरेशन को, और मैं हर पॉइंट पे अपना मिनिमम वैल्यू निकालता जाऊंगा। ओके, और जब ये इटरेशन कंप्लीट हो जाएगा तब मैं अपनी मिनिमम वैल्यू को वेरीफाई करूंगा, और एट लास्ट मैं अपना जो आंसर होगा वो रिटर्न कर दूंगा। ठीक है, सो आई होप ये चारों प्रॉब्लम आपको समझ आया होगा। इफ एनीवन हैज एनी डाउट दे कैन मेंशन इट इन द कमेंट सेक्शन। थैंक यू सो मच एवरीवन।